दोस्तों कैसे हैं आप लोग। दोस्तों आज हम ज़ेडेक्स कफ सिरप के बारे में विस्तार से बात करेंगे। दोस्तों आज आपको बताऊंगा आपको ज़ेडेक्स कफ सिरप का इस्तेमाल कहां पर करना है, कब करना है, कितना करना है और ज़ेडेक्स कफ सिरप के यूज़ से क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं और आपको क्या क्या सावधानी रखनी चाहिए ज़ेडेक्स कफ सिरप के यूज़ के दौरान। दोस्तों ज़ेडेक्स कफ सिरप आप देख रहे हैं 100 ml की बोतल में आता है। इसको डॉक्टर रेड्डीज़ ने इंडिया में बनाया है और इसका प्राइस है दोस्तों 158 रुपये। ये हरा कलर का लिक्विड है, बहुत ही जाना माना ब्रांड है दोस्तों। सूखी खांसी के लिए इंडिया में बहुत ही फेमस है, आपको सब जगह आसानी से मिल जाएगा और आपकी सूखी खांसी को ठीक करने में बहुत ही मदद करता है दोस्तों। ये दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है ज़ेडेक्स कफ सिरप फॉर ड्राई कफ। यहाँ मैं आपको बता देना चाहता हूँ दोस्तों, कफ अक्सर दो तरह का होता है, एक ड्राई कफ और एक वेट कफ। यहाँ देखिए, इसमें आप डिफरेंस समझने की कोशिश करिए। वेट कफ में क्या होता है, बलगम होता है और जिसको हमारा शरीर बाहर निकालने की कोशिश करता है और उसके द्वारा हमें खांसी होती है। लेकिन ड्राई कफ में क्या होता है दोस्तों, बलगम नहीं होता है, स्पूटम नहीं होता है, बल्कि जो ब्रेन में हमारा कफ सेंटर है वो किसी तरह से स्टिमुलेट हो जाता है, उत्तेजित हो जाता है और इस तरह से हमें सूखी खांसी आती है। या तो किसी एलर्जी की वजह से हो सकता है या किसी और कारण से भी हो सकता है। तो दोस्तों ज़ेडेक्स कफ सिरप जो है सूखी खांसी के लिए बहुत ही बढ़िया कफ सिरप है। इसलिए आपको ध्यान रखना है, अगर आपको सूखी खांसी है तभी आपको ज़ेडेक्स कफ सिरप का इस्तेमाल करना है, और अगर आपको गीली खांसी है तो ऐसे में ज़ेडेक्स कफ सिरप काम नहीं करेगा। ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। इसलिए डॉक्टर ने आपको जो कफ सिरप लिखा है आपको वो इस्तेमाल करना चाहिए। अगर डॉक्टर ने आपको चेक करने के बाद ज़ेडेक्स लेने की सलाह दी है तभी आपको ज़ेडेक्स कफ सिरप का इस्तेमाल करना चाहिए दोस्तों ज़ेडेक्स कफ सिरप में दो मेडिसिन होती हैं, डेक्सोमेथार्फेन और क्लोरफिनामिन मैलिएट, जिसको CPM भी बोलते हैं। अभी मैं आपको बताता हूँ ये दोनों कैसे काम करती हैं। देखिए, डेक्सोमेथार्फेन क्या है, एक कफ सप्रेसेंट है जो कि हमारे ब्रेन में मौजूद कफ सेंटर को सप्रेस करता है। जो कफ सेंटर हमारा स्टिमुलेटेड है, उत्तेजित है, उसको शांत करता है और इस तरह से खांसी में आराम दिलाता है। और साथ में क्लोरफिनामिन मैलिएट है जो एक एंटी एलर्जिक है। अगर एलर्जी की वजह से हमको खांसी हो रही है उसको भी ज़ेडेक्स कफ सिरप ठीक करने में मदद करता है। और साथ में अगर आपको थोड़ी सर्दी है वो भी CPM की वजह से काफ़ी कम हो जाती है। इसलिए दोनों ड्रग मिलके, डेक्सोमेथार्फेन और CPM दोनों ड्रग मिलके ज़ेडेक्स को एक बहुत ही बढ़िया कफ सिरप बनाते हैं और ये आपकी सूखी खांसी को पहली डोज से ही ठीक करना शुरू कर देता है और 2 से 3 दिन में ही आपकी सूखी खांसी ठीक हो जाती है। दोस्तों जनरली डॉक्टर इसको 5 ml बच्चों में दिन में 2 से 3 बार और बड़ों में 10 ml 2 से 3 बार लेने की सलाह देते हैं। ज़ेडेक्स कफ सिरप एक सुरक्षित मेडिसिन है दोस्तों, लेकिन फिर भी कुछ साइड इफ़ेक्ट जैसे कि बहुत ज़्यादा नींद आना, मुंह सूख जाना, पेट में दर्द होना, ऐसी कुछ साइड इफ़ेक्ट कभी कभी देखे गए हैं। अगर ये आपको साइड इफ़ेक्ट होते हैं तो आपको डोज एडजस्ट कर लेना चाहिए, और अगर आपको ये साइड इफ़ेक्ट कंटिन्यू रहते हैं तो आपको अपने डॉक्टर से बात कर लेनी चाहिए। अगर आप ज़ेडेक्स कफ सिरप का इस्तेमाल कर रहे हैं तो और आपको नींद आती है तो आपको ऐसे समय पे ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए या किसी हैवी मशीनरी का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऐसे में एक्सीडेंट होने के चांसेस काफ़ी बढ़ जाते हैं दोस्तों। प्रेगनेंसी में और लैक्टेटिंग मदर को भी ज़ेडेक्स कफ सिरप लेते हुए डॉक्टर की सलाह अवश्य ले लेनी चाहिए दोस्तों। मैं आशा करता हूँ आपको ज़ेडेक्स कफ सिरप के बारे में ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर आप बताए हुए तरीके से ज़ेडेक्स कफ सिरप का इस्तेमाल करेंगे तो आपकी सूखी खांसी में बहुत जल्दी आराम मिलेगा और पहली डोज से ये काम करती है दोस्तों, और 2 से लेकर 3 दिन में ही आपकी सूखी खांसी ठीक हो जाएगी। अगर उसके बाद भी आपकी खांसी ठीक नहीं होती है तो आपको डॉक्टर से संपर्क कर लेना चाहिए दोस्तों मैं आशा करता हूँ आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा, उपयोगी लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक करिए दोस्तों, शेयर करिए और मेरे चैनल आपका अपना फार्मासिस्ट को
सब्सक्राइब भी कर दीजिए दोस्तों। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।